दोस्तों, यहाँ पर लोग जेसीबी से खुदाई कर रहे थे। तभी गड्ढे से सोने से भरा एक मटका निकलता है। अब लड़का मटके को लेकर अपने भाई के पास लाता है। अब लड़का कहता है, भाई लगता है इस मटके में राजाओं का भरा खजाना है। अब उसका भाई कहता है, एक काम करते हैं, हम किसी सुनसान जगह पर जाते हैं, यहाँ पर कोई आ सकता है। अब दोनों लड़के एक सुनसान जगह पर आ जाते हैं। अब दोनों लड़के इस मटके को खोलने लगते हैं। अब जो इस मटके से निकलता है देखकर आप लोग चौंक जाओगे, लेकिन वो देखने से पहले अगर कोई लड़की अभी डांस कर रही होती तुम लोग तुरंत लाइक कर देते, लेकिन मेरे प्रभु राम के लिए कोई लाइक नहीं करेगा। देखते हैं आज कौन कौन लाइक करके कमेंट में जय श्री राम लिखता है। अब जैसे ही मटके को खोलते हैं उसमें मटके कुछ नहीं निकलता है।